हेलो फ्रेंड्स। आज मैं आपके बच्चों के लिए एक बहुत ही आसान तरीके से एक तेल बनाने जा रही हूँ, जिससे आपके बच्चों की सर्दी ज़ुकाम जैसे खांसी इन सब चीज़ों से बहुत जल्दी आराम मिल जाएगा। और ये मैंने डाल दिया इस तेल को कढ़ाई में। अब मैं इस लहसुन को इसके अंदर डाल दूँगी। और ये अजवाइन को इस तेल में डाल दिया। अब इसको इतनी देर तक पकाना है जब तक कि ये भूरे रंग का ना हो जाए। जब ये भूरे रंग का हो जाएगा तो इसको पकने थोड़ी देर 5 मिनट तक पकने दीजिएगा। फिर इसके बाद इसको बंद कर दीजिएगा। इसको लो फ्लेम पे ही रखिएगा। अगर लहसुन फूटे तो इसके ऊपर कोई एक लिड लगा दीजिएगा ताकि ऊपर लहसुन चिपके ना। अब ये तेल हो चुका है। जब ये ठंडा हो जाए तो इसको एक कंटेनर में या बाउल में इसको पलट लीजिएगा। अब इस तेल को मैंने इसमें छान लिया। ये बेइंतहाई फ़ायदेमंद है आपके छोटे बच्चों के, जिनके सर्दी ज़ुकाम हो जाता है, जिनकी खांसी आती है, पसली चलने लगती है। ये बहुत ज़्यादा उन बच्चों के लिए फ़ायदेमंद है। ज़रा सी भी मौसम चेंज होता है और आपके बच्चों को लगता है कि हाँ ज़ुकाम हो रहा है या खांसी हो रही है, ये देखिए ये तेल अब तैयार है। ये अपने बच्चों के सीने पे, पैर के तलवों पे, नाखून पे, हाथ की उंगलियों पे, नाखून पे, पीठ में अच्छे से लगा दीजिएगा रात में, और सुबह तक देखिएगा आपके बच्चों को बहुत आराम मिलेगा।